कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट करेंगे अभी हम घुटने की गठिया के लिए, जिसको हम ऑस्टियोआर्थराइटिस भी बोलते हैं। तो अभी हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से इनका पेन कम करेंगे। रिलीज करेंगे मसल, अभी नी अराउंड जितने भी मसल होते हैं उसको रिलीज करेंगे, ताकि अपने को पेन को कम हो और एडजस्टमेंट सही से हो पाए। medial aspect of the chiropractic adjustment